दोस्तों, मल्टी टैलेंट शॉपिंग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको ये मेम्ब्रेन है जो मेम्ब्रेन को रिपेयर करके दिखाएंगे। मेम्ब्रेन रिपेयर कैसे होती है। ये जो मेम्ब्रेन है ये पिजोन कंपनी की मेम्ब्रेन है। देखिए ये चौक हो गई है। कैसे चेक करेंगे हम देखेंगे। ये बिल्कुल हार्ड हो गई। यहाँ से ऐसे दबा के देखेंगे बिल्कुल भी सॉफ्टनेस की जो सॉफ्टनेस है वो ख़त्म हो चुकी है। जैसे ये है इसे देखेंगे। देखिए यहाँ से ऐसे इसे प्रेस करके देखेंगे। देखो इसमें लचीलापन है बिल्कुल। ये वाली देखिए ये हार्ड हो गई है। अब हम इसे खोलेंगे। देखिए अब हम इसे यहाँ से जो टेप लगाया गया है इसे उतार लेंगे। इस प्रकार से धीरे धीरे उतारेंगे। ये उसके बाद इसे हम रख देंगे अलग से। ये जो रबर रिंग है इसको उतार लेंगे। ये रबर रिंग उतार दिया हमने। तो उसके बाद हम यहाँ से इसे उतारेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे उखेड़ लेंगे यहाँ से। इस प्रकार से देखिए बड़ी आसानी से खुल जाएगा। ये खुल गया है। देखिए इस प्रकार से हमने ये उतार दिया। इसके अंदर जो जब ये जमा हुआ है, ये गंदगी जमी हुई है जो, इससे हम वॉशिंग करेंगे। ये देखो ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। अब हम इसे वॉश करके लाएंगे। इस प्रकार से कंप्लीट खोल लेते हैं एक बार। इसे यहाँ फोल्ड कर देंगे हम। देखिए हमने बिल्कुल पूरा ओपन कर दिया है। इसमें देखो ये कितनी गंदगी इसके अंदर मेम्ब्रेन के अंदर जमी हुई है। ये देखिए आप अच्छे से इस प्रकार से इसके अंदर जम जाता है। हम इसे वॉश करके आपको दिखाते हैं एक बार। देखिए इस प्रकार से हम एक अच्छे से साफ कर लेंगे। पानी डालते हैं अच्छे से मछली को क्लीन करेंगे। ये देखिए साफ हो रहा है जैसे। देखो ऐसे बिल्कुल हम साफ कर देंगे। जो गंदगी जमी है सब हट जाएगी। देखिए अब हमने इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब इसे धूप में सुखा देंगे थोड़ी देर के लिए। उसके बाद फिट करेंगे। मल्टी टैलेंट शॉपिंग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको ये मेम्ब्रेन है जो मेम्ब्रेन को रिपेयर करके दिखाएंगे। मेम्ब्रेन रिपेयर कैसे होती है। ये जो मेम्ब्रेन है ये पिजोन कंपनी की मेम्ब्रेन है। देखिए ये चौक हो गई है। कैसे चेक करेंगे हम देखेंगे। ये बिल्कुल हार्ड हो गई। यहाँ से ऐसे दबा के देखेंगे बिल्कुल भी सॉफ्टनेस की जो सॉफ्टनेस है वो ख़त्म हो चुकी है।
जैसे ये है, इसे देखेंगे, देखिए यहाँ से ऐसे इसे प्रेस करके देखेंगे, देखो इसमें लचीलापन है बिल्कुल। ये वाली देखिए ये हार्ड हो गई है। अब हम इसे खोलेंगे, देखिए अब हम इसे यहाँ से जो टेप लगाया गया है इसे उतार लेंगे। इस प्रकार से धीरे धीरे उतारेंगे। ये उसके बाद इसे हम रख देंगे अलग से। ये जो रबर रिंग है इसको उतार लेंगे। ये रबर रिंग उतार दिया हमने। तो उसके बाद हम यहाँ से इसे उतारेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे उखेड़ लेंगे यहाँ से। इस प्रकार से देखिए बड़ी आसानी से खुल जाएगा। ये खुल गया है। देखिए इस प्रकार से हमने ये उतार दिया। इसके अंदर जो ये जब ये जमा हुआ है, ये गंदगी जमी हुई है जो, इससे हम वॉशिंग करेंगे। ये देखो ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। अब हम इसे वॉश कर लाएंगे। इस प्रकार से कंप्लीट खोल लेते हैं एक बार। इसे यहाँ फोल्ड कर देंगे हम। देखिए मैंने बिल्कुल पूरा ओपन कर दिया है। इसमें देखो ये कितनी गंदगी इसके अंदर मेम्ब्रेन के अंदर जमी हुई है। ये देखिए आप अच्छे से इस प्रकार से इसके अंदर जम जाता है। हम इसे वॉश करके आपको दिखाते हैं। देखिए इस प्रकार से हम ब्रश की मदद से एक अच्छे से साफ कर लेंगे। पानी डालते हैं, इसको मशीन से क्लीन करेंगे। ये देखिए साफ हो रहा है। देखो ऐसे बिल्कुल हम साफ कर देंगे। ये जो गंदगी जमी है सब हट जाएगी। देखिए अब हमने इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब इसे धूप में सुखा देंगे थोड़ी देर के लिए, उसके बाद फिट करेंगे।